Okay, so today we are going to start with our second lecture of thermal power plant and understanding how the thermal power plant works basically. So in this we are going to learn about the schematic diagram of a thermal power plant. Okay, so when we talk about the thermal power plant, the ultimate outcome of a thermal power plant is the electricity. So now I will start the laser pointer and will show you that we are going to supposed to reach here, that is three phase supply, which is coming out of the generator. Okay, so our generator has a capacity to convert the mechanical energy into electricity. Okay, now generator is driven by some kind of prime mover. The prime mover has a mechanical energy, and that prime mover for our thermal power plant is turbine. Okay, now the turbine, which is rotating the shaft of a generator, needs some amount of energy. It requires some energy by which it will rotate the shaft of a generator and produce electricity. Then turbine has its own mechanism in which the high pressure steam is given to the turbine, and because of the high pressure steam, the turbine starts rotating and deliver its pressure to the turbine blades, and turbine blades are now converting the amount of the potential energy and kinetic energy into the rotational energy of our turbine. So turbine mein ultimately ek rotational energy kya hota hai, convert hota hai jo high pressure steam se use milta hai. Now that high pressure steam is, after giving its power to the turbine, becomes the low pressure steam. To wo steam ka jo pressure hai wo kya ho jata hai, yahan pe is jagah pe kam ho jata hai, kafi kam ho jata hai. Okay, and that steam is given to the condenser. Now condenser has the working principle same as a heat exchanger. Now what do you mean by heat exchanger? Heat exchanger matlab kya, hamare paas do liquid hai. Say for example, in this container I have one liquid and in this container I have another liquid. Abhi ye jo liquid hai, ye liquid kafi hot hai, iska temperature kafi zyada hai, aur ye container mein jo liquid hai wo kafi cold hai. So what will happen between these two fluids without touching each other? Isme jo content hai wo iske content ko touch nahi karne wala hai. It will be having only a tubes. अभी दो ट्यूब्स है आपके पास, एक बड़ी ट्यूब है और उसके अंदर से जाने वाली छोटी ट्यूब है. ये दोनों ट्यूब्स मेटल का है फॉर एग्जांपल. तो अंदर का जो ट्यूब है उसमें से एक फ्लूइड जा रहा है और बाहर का जो ट्यूब है उसमें से दूसरा फ्लूइड जा रहा है. तो एक में से क्या जा रहा है, आपका लो प्रेशर स्टीम जा रहा है और दूसरे में कूलिंग वाटर जा रहा है. कैन यू सी हियर कूलिंग वाटर. तो एक ट्यूब अंदर से ऐसे जा रहा है कूलिंग वाटर, द वाटर विच इज कूलिंग द दिस स्टीम. ओके, और ये स्टीम को कंडेंसर में क्या किया जाता है, कंडेंस किया जाता है, मतलब उसको ठंडा किया जाता है. अब इस स्टीम अगर ठंडा हो गया तो उसका रूपांतर किस में होने वाला है, डेफिनेटली कंडेंसेट में होने वाला है. कंडेंसेट मतलब, आपको अगर मैं डेली लाइफ का एग्जाम्पल दू, तो आपने कोई ठंडा बॉटल फ्रीजर में से या फ्रिज में से निकाला और उसको बाहर रखा, तो वो बॉटल के बाहर जिस तरह से पानी जम जाता है, दैट इज कॉल्ड एज अ कंडेंसेट. तो वो कंडेंसेट आपको ये प्लांट में दिखाई देगा और वो स्टीम टू वाटर जो कन्वर्जन हुआ है वो आपके कूलिंग वाटर की वजह से हुआ है. ये कंडेंसर नाम के हीट एक्सचेंजर की वजह से हुआ है और फिर ये स्टीम जाती है वाटर बन के यहाँ पर, और यहाँ पे सीपी होता है. सीपी स्टैंड फॉर कंडेंसेट एक्सट्रैक्शन पंप. ये थर्मल पावर प्लांट के जमीन के साथ अगर हमने कंपेयर किया तो जमीन के सबसे नीचे, मतलब अगर वर्टिकली हम लोग अगर उसको व्हाट यू कैन से उसको अगर हम लेयर बाय लेयर देखते हैं, फर्स्ट फ्लोर पे सेकंड फ्लोर पे, तो थर्मल पावर प्लांट के सबसे लोएस्ट पॉइंट पे आपका ये कंडेंसेट एक्सट्रैक्शन पंप लोकेटेड रहता है. उसके बाद लो प्रेशर हीटर, देन बॉयलर फीड पंप. अभी लो प्रेशर हीटर का काम क्या है, ये जो कंडेंसेट आया है अभी हमारे पास, उसे थोड़ा हीट करना होता है. सो लो प्रेशर स्टीम से
हम इसको हीट करते हैं। अभी यहाँ पर भी दिस हीटर इज ऑल्सो कॉल्ड एज अ हीट एक्सचेंजर, ये हीट एक्सचेंजर ही है, वो एक फ्लूइड में से हीट निकालता है और दूसरे फ्लूइड को हीट प्रोवाइड करता है। आफ्टर दिस हीटेड वाटर इज नाउ गिवन टू द बीएफपी, दैट इज बॉयलर फीड पंप। बॉयलर फीड पंप एक आपके पूरे पावर सिस्टम में एक ऐसा पंप है जिसकी वजह से आपका पूरा साइकिल जो है वो अच्छे से चल रहा है। बॉयलर फीड पंप आपके बॉयलर के प्रेशर से ज्यादा प्रेशर ये पानी को प्रोवाइड करता है। ये पानी का जो प्रेशर है, ये सीपी से आया हुआ जो पानी है, यहाँ पे गर्म हुआ पानी है, इसमें भी स्टेजेस रहते हैं, एलपी हीटर 1, एलपी हीटर 2, एलपी हीटर 3, ओके। फिर उसके बाद बॉयलर फीड पंप की तरफ जाता है। बॉयलर फीड पंप के पहले एक टर्मिनोलॉजी है या एक डिवाइस है, वो होता है डियरेटर। डियरेटर यहाँ पे डायग्राम में नहीं दिखाया है, बट डियरेटर का फंक्शन ये होता है कि वो उस कंडेंसेट में अगर कोई एयर जमा है तो वो एयर को पानी से अलग करता है। ओके, सो दिस इज एन एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन फॉर यू, बट अगर नहीं चाहिए तो मत ध्यान में रखो, ठीक है। तो बीएफपी का काम है बॉयलर फीड वाटर पंप, बॉयलर फीड वाटर का प्रेशर बढ़ाना। कितना बढ़ाना? बहुत ज्यादा बढ़ाना। हाईएस्ट प्रेशर जो होता है पूरे सिस्टम में, जो किधर भी होगा पूरे सिस्टम में, तो हाईएस्ट प्रेशर आपके बीएफपी के आउटलेट में होता है। तो यहाँ से ये हाईएस्ट प्रेशर से पानी जो है वो आपके इकोनोमाइजर थ्रू, यहाँ पे एचपी हीटर भी है, हाई प्रेशर हीटर भी है, हाई प्रेशर हीटर के बाद वो पानी को और गर्म करता है और फिर इसे इकोनोमाइजर में से लेके जाके वो बॉयलर को प्रोवाइड करता है। ओके, सो यहाँ तक आपको समझ में आया, दिस इज वी कॉल इट एज अ फीड साइकिल, फीड वाटर साइकिल, जो आपके कंडेंसर से शुरू होती है। ओके, कंडेंसर से शुरू होती है, सीपी से, लो प्रेशर हीटर से, बीएफपी से, एचपी हीटर से, देन आपके इकोनोमाइजर से शुरू होके फिर वो बॉयलर में पानी पहुंचता है। ओके, नाउ बॉयलर में जो पानी पहुंचता है, दैट वाटर शुड बी हीटेड इन द बॉयलर, एंड फॉर दैट पर्पज यू रिक्वायर्ड द बर्निंग प्रोसेस। तो बॉयलर में पानी पहुंच गया, इधर तक आपको समझ में आया ये डायग्राम? परफेक्ट। अभी हमें देखना है, जब ये पानी बॉयलर में पहुंच जाता है, तो बॉयलर में पानी पहुंचने के बाद उसका स्टीम में कन्वर्जन होता है बिकॉज ऑफ द बर्निंग प्रोसेस। सो नाउ वी आर गोइंग टू सी द बर्निंग प्रोसेस। तो बर्निंग प्रोसेस में हमें दो चीजों की जरूरत है, मेरे ख्याल से तीन चीजों की जरूरत है। पहली चीज, जो चीज बर्न होने वाला है, मतलब फ्यूल, वी रिक्वायर्ड अ फ्यूल। सेकेंड थिंग, वी रिक्वायर्ड अ ऑक्सीजन, और वी कैन से द एयर। एंड थर्ड थिंग विच वी रिक्वायर्ड इज कॉल्ड एज अ इग्निशन सिस्टम, जो आपके फ्यूल को क्या करे, बर्न करे, तिल्ली लगाए या जो भी ये बोलते हैं ना, उसको जलाए। ये जलाना इतना आसान नहीं है। कोल को जलाना, अगर नॉर्मल कोयले के सेगड़ी की बात करेंगे, बारबेक्यू की बात करेंगे, तो इतना डिफिकल्ट होता है कि आपको रॉकेल डाल के उसको जलाना पड़ता है या कुछ करके उसको जलाना पड़ता है। तो आप सोचिए कि बॉयलर में जहां पर 80 टन्स पर आवर या 150 टन्स पर आवर के हिसाब से कोल बर्न होता है, वहां पर आपका बर्निंग रेट या बर्निंग प्रोसेस कितना कॉम्प्लिकेटेड रहेगा। ओके, तो इसके लिए यहाँ पे हम लोग देखने वाले हैं, उसको कोल कैसे प्रोवाइड करते हैं, उसको गैस कैसे प्रोवाइड करते हैं या एयर कैसे प्रोवाइड करते हैं, एंड देन इसका इग्निशन सिस्टम कैसे होता है। यहां तक सबको समझ में आया? अभी हम क्या देखने वाले हैं? परफेक्ट। सो सबसे पहले होता है कोल स्टोरेज। कोल हैज टू बी स्टोर्ड फॉर नेक्स्ट मिनिमम 3 मंथ ऑफ ऑपरेशन। 3 मंथ ऑफ ऑपरेशन तक क्या होना चाहिए, आपके पास कोल रिजर्वायर जो है वो होना चाहिए। आफ्टर दैट वी हैव टू सेपरेट द कोल फ्रॉम इट्स अनवांटेड पार्ट, जैसे कि उसमें कुछ मिट्टी आ गया, उसमें कुछ लोहा आ गया, उसमें कुछ और अनवांटेड चीजें आ गई, तो उसमें मेटालिक मैग्नेटिक सेपरेटर होता है कोल हैंडलिंग प्लांट में। ओके, सो कोल हैंडलिंग प्लांट में यू कैन हैव द मैग्नेटिक सेपरेटर, यू हैव द सेपरेटर विद द साइजेस। ओके, तो साइजेस के अकॉर्डिंग भी कोल का सेग्रीगेशन होता है। आफ्टर दैट कोल हैंडलिंग प्लांट ऑल्सो हैज कोल मिल। कोल मिल का मतलब है कोल को जो क्रश करता है, क्रशर जैसा रहता है, एंड देन दिस पर्टिकुलर क्रश्ड कोल इज स्टोर्ड इन द बंकर्स। तो बंकर क्या होता है, बंकर इज अ वन टाइप ऑफ कंटेनर जिसके साथ, जिसके आउटलेट के साथ
वो जो कोयला है जो आपके स्टोरेज से आया है वो वहां पे स्टोर रहता है एक दिन के ऑपरेशन के लिए। मतलब एक दिन अगर 8 घंटे 8 आवर्स का आपका शिफ्ट है तो 8 आवर्स में जितना कोल लगेगा ऐसे 3 3 टाइम्स मतलब 24 आवर्स के लिए जितना कोल लगेगा उतना वो बंकर में कोल स्टोर रहता है। ओके सो आई विल शो सम फोटोग्राफ्स टू यू ऑल्सो सो दैट यू कैन अंडरस्टैंड विजुअलाइज। ओके मेरा जो डिग्री है बी बी जो मैंने किया था इट वॉज वेरी स्पेसिफिक इन द थर्मल पावर प्लांट सो आई एम एबल टू शो यू दोज डिटेल्स सो आई होप यू विल टेक द एडवांटेज ऑफ दैट। नाउ इसमें क्या होता है कि वेन वी हैव दिस कोल बंकर्स प्रोवाइडिंग द कोल टू द कोल मिल स्टार्ट क्रशिंग द कोल एंड कन्वर्ट इट इन टू द पाउडर फॉर्म। नो वाई कोल इज बींग क्रश्ड इन टू द पाउडर फॉर्म और वी कॉल इट एज अ पल्वराइजर। पल्वराइजिंग फॉर्म में क्यों किया जाता है कोल को सो दैट द सर्फेस एरिया ऑफ द कोल विल इंक्रीज द सर्फेस एरिया ऑफ द कोल विल इंक्रीज एंड बिकॉज ऑफ विच द बर्निंग इज इजी बर्निंग मेड इजी एज वेल एज इफिशियंसी ऑफ द बर्निंग इज इंक्रीज। और आपने देखा होगा कि अगर बर्निंग प्रोसेस होने के बाद अगर कोई रेसिड्यू बचता है इसका मतलब वो बर्निंग प्रोसेस बराबर नहीं हुआ है। और जितना अगर आपने 100 रुपए का कोल परचेस किया है तो जला सिर्फ उसमें से 50 रुपए का ही, तो ऐसा ना हो इसलिए भी उसको हम क्या करते हैं सरफेस एरिया को बढ़ा देते हैं। ओके यहाँ तक क्लियर हुआ। अभी ये कोल हमें हमारे बॉयलर तक पहुंचाना है जहां पे ये जलने वाला है। अभी ये पहले से ही पाउडर फॉर्म में है। अभी आपने देखा होगा आपके घर में टालकम पाउडर होती है उसको अगर आपने गलती से फैन चालू है और आपने हाथ में ले लिया व्हाट हैपन अलोंग विद दैट फोर्स ऑफ एयर आपका जो टालकम पाउडर है वो इधर उधर इधर उधर उड़ने लगता है। तो सेम उसी टेक्निक का इस्तेमाल करते हैं यहाँ पे और ये जो यहाँ से एयर आ रही है वो एयर आपको एयर प्री हीटर से मतलब ये हवा डायरेक्टली हम बॉयलर में नहीं डालते हैं उससे पहले गर्म करते हैं। ओके जिस तरह से यहाँ पे पानी को ठंडा किया था लो प्रेशर हीटर में पानी को गर्म किया था यहाँ पे हाई प्रेशर हीटर पे पानी को गर्म किया था उसी प्रकार से यहाँ पे हमने एयर को भी क्या किया है एयर प्री हीटर नाम के हीट एक्सचेंजर में गर्म किया है। अभी ये गर्म क्या बनी ये एयर जो थी पहले एटमोस्फेयर में थी अभी वो बनी हॉट एयर। अभी ये हॉट एयर जो है ये आपके बॉयलर में चली गई कोल को साथ में लेते हुए ओके और ये कोल के साथ ये हॉट एयर भी मिल गई और वहां पर आपके बॉयलर में फायरिंग या उसको बर्निंग प्रोसेस जो है वो शुरू हो गया विद द हेल्प ऑफ इग्निशन सिस्टम। तो इग्निशन सिस्टम में क्या होता है फर्स्ट ऑफ ऑल वी हैव ऑयल गन्स जिसमें से ऑयल पहले इम्पिंच किया जाता है और ऑयल बर्न किया जाता है उसके बाद धीरे धीरे कोल जो है वो ऐड किया जाता है बर्निंग प्रोसेस में और जैसे ही सभी साइड से बॉयलर बर्न होना चालू होता है बॉयलर के अंदर तो दो टाइप के ऐश जो है वो निकलते हैं। ओके दो टाइप के जो ऐश है वो निकलते हैं कैसे निकलते हैं वो हम देखते हैं बट बिफोर दैट हम ऐसा कंसिडर करते हैं कि कोल बर्न होने के बाद ऐश जो है वो बॉयलर में कहां पे जाएगा नीचे जाएगा। ओके बॉयलर में वो ऐश जो है वो नीचे जमा होगा और वहां से हम उस ऐश को ऐश हैंडलिंग प्लांट में फेंक देते हैं या फिर वहां से उसको डिस्पोज ऑफ करते हैं और फिर वो ऐश स्टोरेज या ऐश डिस्पोजल में चला जाता है जहां पे ऐश का ब्रिक्स बनाते हैं ऐश का बहुत सारा आर्टिकल्स बनाते हैं या फिर जहां पर ओल्ड कोल माइंस है वहां पे जो अभी जगह बन गई है ओके वॉइड बन गया है स्पेस बन गया है कोल तो हमने निकाल दिया बचा क्या उधर जगह एक वॉइड बच गया वहां पे जाके ये ऐश को डंप करते हैं। ठीक है तो इस तरह से ये कोल ऐश और ये सब समझ में आ गया आपको एयर भी समझ में आ गया। अभी क्या होता है कि हमने जो पानी दिया था अंदर और ये जलना भी चालू हो गया ये जलने के बाद यहाँ पे ये जो पानी आया था बॉयलर में उसका स्टीम बन गया। अभी ये स्टीम जो है वो यहाँ से स्टीम डक्ट बोलो या उसको स्टीम पाइप बोलो या स्टीम जो भी उसका मैनिफोल्ड है वो बोलो ओके देर आर मेनी टेक्निकल वर्ड्स विच आई डोंट वॉन्ट टू इंट्रोड्यूस टू यू बिकॉज ऑफ विच यू मे गेट कन्फ्यूज और यू हैव टू पे मोर अटेंशन जो आपके लिए शायद अभी डिफिकल्ट है
बट स्टिल यू पे अटेंशन, यू विल लर्न. ओके, तो स्टीम जनरेट होने के बाद ये स्टीम में कुछ परसेंटेज मॉइस्चर बोलिए या फिर वाटर कंटेंट बोलिए, ओके, मॉइस्चर या फिर वाटर कंटेंट, ये दोनों वहां पे प्रेजेंट रहता है. एंड फॉर दैट वी नीड टू सुपर हीट द स्टीम. अभी आपने सुपर हीट नाम सुना नहीं होगा, सुपर हीट का फंक्शन नहीं सुना होगा और सुपर हीट का टेक्निकल डेफिनेशन भी नहीं सुना होगा. तो क्या होता है ना कि आपको एक और मजेदार बात मैं बताता हूँ. अभी आपने सुना होगा कि वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना है, जरा चैट बॉक्स में मुझे बताओ एवरीवन, व्हाट इज द बॉइलिंग पॉइंट ऑफ द वाटर? 100 डिग्री. हाँ, कोई नहीं है हीरो, 100. सल्लू ने 100 डाला, इसने अनम्यूट करके बोल दिया. ठीक है, तो अभी ये जो 100 डिग्री सेल्सियस जो है ना, सबका हो गया क्या लिख के, वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या है? अभी 100 डिग्री सेल्सियस तो लिखा आपने, ये संदेश थोड़ा शाना बन के 80 लिखता है. ठीक है, संदेश, तेरा संदेश मैं देख रहा हूँ. ओके, सो एक ने भी सही जवाब नहीं लिखा है. 100 डिग्री सेल्सियस एट एटमोस्फेरिक प्रेशर, बॉइलिंग पॉइंट जो है दैट इज 100 डिग्री सेल्सियस एट एटमोस्फेरिक प्रेशर. तो जैसे ही वाटर का प्रेशर चेंज होता है उसका बॉइलिंग पॉइंट चेंज होता है. Isn't it interesting? Interesting लग रहा है आपको ये अभी? Yes. So because the boiler feed pump has increased the pressure of the water, तो अभी boiler में 100 डिग्री पे पानी गर्म नहीं होगा, या मतलब स्टीम नहीं होगी, वो 250, 240 डिग्री पे होगी. ओके, और वो स्टीम जो 200 डिग्री टेम्परेचर पे है, वो यहाँ से जाके जिसमें वाटर कंटेंट हो सकते हैं, तो उसको वो 250 उसका बॉइलिंग पॉइंट है अभी उस पॉइंट पे, उस प्रेशर पे, तो हम क्या करते हैं उसको 250 डिग्री से ऊपर, मतलब सुपर सुपर हीट करते हैं. किसके ऊपर? बॉइलिंग पॉइंट के ऊपर उसको हीट करते हैं. ओके, तो सुपर हीटर में ये काम होता है. अभी सुपर हीटर ये काम कैसे कर पाता है? सुपर हीटर में यहाँ से हीट का सोर्स कौन है? तो वो है फ्ल्यू गैसेस. यहाँ पे एक एरो दिख रहा है आपको. जैसे ही कोल बर्न होता है तो उसका जो स्मोक होता है वो स्मोक कोई बर्फीला नहीं रहता है, वो स्मोक भी गर्म रहता है. और हम लोग क्या करते हैं, वो स्मोक में से, वो फ्लू गैस में से भी जो हीट है वो हीट को एक्सट्रैक्ट करने का कोशिश करते हैं. कैसे करते हैं वो देखते हैं. तो वो सुपर हीटर जो है वो ये स्टीम को फ्लू गैसेस के मदद से सुपर हीट करता है, और वो सुपर हीटेड स्टीम आपको मेन वॉल के जरिए टर्बाइन को दी जाती है जो हाई प्रेशराइज है. ओके, यहां तक समझ में आया? मतलब पानी कहां से चालू हुआ? टर्बाइन से. लो प्रेशर स्टीम, कंडेंसेट कूलिंग वाटर, देन हाई प्रेशर, लो प्रेशर हीटर, बॉयलर फीड पंप, इकोनोमाइजर, और फिर इधर से बॉयलर, बॉयलर से स्टीम, स्टीम से सुपर हीटर, सुपर हीटर से वापस स्टीम. तो ये हो गया आपका फीड वाटर का पूरा साइकिल, फीड वाटर एंड स्टीम साइकिल, ये पूरा हो गया. ओके, अभी ये सुपर हीटर जो होता है यहाँ पर तो वो बॉयलर के बाहर दिखाया है, यहाँ पर तो ये बॉयलर के बाहर दिखाया है, बट इन रियल लाइफ ये सुपर हीटर मैकेनिज्म बॉयलर के अंदर ही होता है. ओके, अब ये बॉयलर के टाइप्स अलग अलग होते हैं, क्या टाइप्स होते हैं वो भी हम देखेंगे. बट आफ्टर द फ्ल्यू गैस इज गिविंग हीट टू द सुपर हीटर, दैट हीट इज अगेन एक्सट्रैक्टेड एट द इकोनोमाइजर. इकोनोमाइजर का काम क्या है? जो फीड वाटर आ रहा है उसे गर्म करना बाय यूजिंग द फ्ल्यू गैसेस. तो फ्ल्यू गैसेस का इस्तेमाल करके इकोनोमाइजर क्या कर रहा है? फीड वाटर को गर्म कर रहा है. एंड देन बचा हुआ जो फ्ल्यू गैस है वो आपके एयर फ्री हीटर में अपने इनकमिंग एयर को हीट करने के लिए काम में आता है, और फिर यहां से फ्ल्यू गैस जो है वो चिमनी के तरफ जाता है. अभी जब ये चिमनी मतलब स्टैक, मतलब आपका उधर से एटमॉस्फेयर में जाने वाला स्मोक का ये जगह, तो ये जो प्रोसेस है उसमें एक और चीज रहता है, उसका नाम है ESP. क्या नाम है उसका? ESP, इलेक्ट्रोस्टैटिक प्रेसिपिटेटर. वो क्या करता है, ये फ्लू गैस में से जितना भी फ्लाई ऐश का कंपोनेंट है. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय फ्लाई ऐश? फ्लाई ऐश का मतलब ये है कि कोल बर्न होने के बाद उसमें कुछ डस्ट पार्टिकल ऐश के उड़ने लगते हैं, मतलब उसके साथ वो चले जाते हैं, तो उसे अलग करने का काम ये ESP करता है. ओके, तो यहां तक सबको समझ में आया? परफेक्ट. तो अब ये डायग्राम ड्रॉ करो, जैसे ही ड्रॉ हो जाएगा टाइप डन इन द चैट बॉक्स. सर, शॉर्ट फिल्म निकालेगा तो चलेगा?